जी का भूत में निकल करके रहूंगा। राजू का बेटा आपने ठीक कहा, और तू भी माथा में घुसा है एंडी। जिंदाबाद। तुझे तुझे क्या पता सिंगर, बोल तुझे क्या पता है? तू नहीं जानता पबजी के बारे में? अरे भैया चुप कर भैया, उसको जरा बोलने दो। सीरीज के बारे में कुछ नहीं पता यार, पबजी के बारे में ठोकता रहता है। कुछ तू चिपका भी, तू एटीट्यूड दिखाता है कि तू पबजी का बारे में सब कुछ जानता है। तू क्या सोचता है तू पागल पला रे, पागल पला भाई। अभी तू इतना हॉट टेम्पर्ड क्यों हो जाता है बार बार? अरे भाई पहले सोच, उसके बाद बोलना ठीक से। भाई राहुल को तुम सिंड्रा के बोल दो यार, ये मुझसे बहुत बार हॉट टेम्पर। मैं हॉट टेम्पर हूँ मैं, ठीक है भाई। तू इस हेलमेट वाले से बात कर जा। तो मैं एंडी तेरे से ही बात करता हूँ, तेरा भाई का तो दिमाग में भेजा नहीं है। तू जितना भी बार कहे भाई सीओसी पबजी से हर एकदम बहुत ही अच्छा है। हाँ एक नंबर की कमीना तुम, तो मैं जानता तुम तब से